Good evening. How are you, dear viewers and listeners? Pretty good. Today we are going to begin Presentation 5, Unit 3, Level 2 and page number 29. And the title of the activity is Contrasting Simple Present versus Present Continuous. के सिंपल प्रेजेंट और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस और प्रेजेंट कंटिन्यूस में या सिंपल कंटिन्यूस में कौन से फ़र्क है। तो यहाँ पर प्रेजेंटेशन में दे हैव डिस्कस्ड द फर्स्ट सेंटेंस, इट रेन्स अ लॉट इन बोस्टन। बोस्टन में बहुत बारिश होती है आदतन, एंड इट्स रेनिंग देयर नाउ, और अभी भी बारिश बरस रही है। द सेकंड वन, इट स्नोज अ लॉट इन एनकोरेज। एनकोरेज में अमूमन बारिश ज़्यादा होती है, एंड इट्स स्नोइंग देयर नाउ, और अभी वहाँ बारिश जारी है। इसी तरह टेड क्या कहता है, टेड और टेम के दरमियान जो डिस्कशन है, हाँ, डज इट रेन अ लॉट इन लंदन टेम। और टेड टेम से पूछता है कि लंदन में बारिश ज़्यादा होती है। सो टेम क्या जवाब देती है, येस इट डज, हाँ बारिश ज़्यादा होती है। फिर क्या टेड पूछती है, गुड, इज इट रेनिंग देयर नाउ, अभी भी बारिश बरस रही है। सो टेम, नो इट इजंट, इट्स स्नोइंग, नहीं बारिश नहीं बरस रही है, अभी स्नोइंग जारी है। तो डियर व्यूअर्स एंड लिसनर्स, you know we have discussed the tenses in detail in the playlist. Tenses, all the tenses are there. If you haven't read that, understood that, so then you should go to that part and try to read present indefinite tense and present continuous tense. दोनों में फ़र्क ये है कि present indefinite tense में आदतन कामों के बारे में बात होती है या क्वेश्चन होती है, और present continuous में अभी मौजूदा वक्त के बारे में अब कोई बात होती है कि अभी कोई काम जारी है या नहीं जारी है, present continuous। और इसी एक्टिविटी में हम एंड और बट भी डिस्कस कर लेंगे। एंड मीन और बट का माना है लेकिन, और एंड लेकिन, ये दोनों ग्रामर के नुक्ता नज़र से क्या है, कंजंक्शन है, हरफियातफ है, जो दो जुमलों को मिलाते हैं, दो अल्फाज को मिलाते हैं, दो फ्रेजेस को, दो क्लासेस को जो मिलाते हैं, यही कंजंक्शन है। तो एंड की काम ये है कि ये कंबाइन सिमिलर सेंटेंसेस, अगर एक जैसे आइडिया वाले जुमले हो तो एंड के ज़रिए से हम मिलाते हैं, राइट। और बट की काम ये है कि ये कंबाइंड सिमिलर सेंटेंसेस जिसमें तजाद हो आपस में, तो यही फिर हम बट लगा लेते हैं। बट के ज़रिए से डिसिमिलर एक दूसरे से मुख्तलिफ जुमले आपस में मिलाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, सलीम इज़ माई फ्रेंड बट अहमद इज़ेंट, सलीम मेरा दोस्त है लेकिन अहमद नहीं है। और अगर एंड के लिए हम कहें, सो उमर टेक्स इंग्लिश लैंग्वेज क्लास, और फिर हम कहें हसान टेक इंग्लिश लैंग्वेज क्लास, सो उमर एंड हसान टेक इंग्लिश लैंग्वेज क्लास। तो दोनों सिमिलर सेंटेंस है, दोनों एक काम करते हैं। तो सिमिलर सेंटेंसेस के कॉम्बिनेशन के लिए हम एंड कंजंक्शन इस्तेमाल करते हैं, और डिसिमिलर के लिए हम बट इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर अगर हम इस मिसालों को देख लें, यहाँ मैंने एक डायलॉग बयान के लिखा है। फर्स्ट वी विल डिस्कस दैट एंड देन वी विल एक्सप्लेन इंशाल्लाह द सेंटेंसेस अबाउट इट। अगर मैं आपसे पूछ लो, डज इट रेन अ लॉट इन दीर, क्या दीर में बारिश ज़्यादा होती है, तो आप क्या जवाब देंगे, गॉड, नो इट डजंट, आदतन तो दीर में बारिश ज़्यादा नहीं होती है, बट इट्स रेनिंग देयर नाउ, लेकिन अभी बारिश बरस रही है। यहाँ पर हमने बट लगाया है, आदतन ज़्यादा नहीं लेकिन अभी बारिश बरस रही है। और दूसरा क्वेश्चन मैंने क्या किया है, डज इट स्नो अ लॉट इन कालाम, कालाम में बर्फबारी ज़्यादा होती है, तो क्या कहती है भी, गुड, येस इट डज, हाँ अमूमन तो बर्फबारी ज़्यादा होती है कालाम में, बट इट इज़ंट स्नोइंग देयर नाउ, लेकिन अभी बर्फबारी नहीं हो रही है, अभी माहौल या आम मौसम साफ़ है या बारिश बरस रहा है, लेकिन बर्फबारी नहीं है। और इसी तरह तीसरा क्वेश्चन क्या है, गुड, डज इट रेन अ लॉट इन मैदान, मैदान में बारिश ज़्यादा होती है, तो जवाब क्या है, yes, it does.
गुड। yes it does and it's raining there now। हाँ अमूमन भी बारिश ज़्यादा होती है और अभी भी बरस रही है, दोनों एक जैसे एक्टिविटी है। तो इसी तरह अगर हम इसी ही मिसालों को देख लें, अगर हमसे कोई पूछ ले कि क्या स्वात में बारिश ज़्यादा होती है, तो हाँ ज़्यादा होती है लेकिन बट है मतलब अभी बारिश नहीं बरस रहा है, राइट। तो अगर मैं आपसे पूछ लो डज इट रेन अ लॉट इन स्वात, yes it does but it isn't raining there now। अमूमन तो बारिश ज़्यादा होती है लेकिन अभी बारिश नहीं है। इसी तरह दूसरा क्वेश्चन है कि मरी के बारे में बात है कि मरी में बर्फ़बारी स्नो हमने लिखा है, बर्फ़बारी ज़्यादा होती है या नहीं। तो सपोज़ ज़्यादा नहीं होती है लेकिन अभी बर्फ़बारी जारी है मरी में, तो कैसे क्वेश्चन कैसे कर लेंगे? डज इट स्नो गुड, डज इट स्नो अ लॉट इन मरी या डज इट स्नो इन मरी। मरी में बर्फ़बारी होती है तो जवाब क्या देंगे? नो इट डजंट बट इट्स स्नोइंग देयर नाउ। अमूमन तो बर्फ़बारी ज़्यादा नहीं होती है लेकिन अभी बर्फ़बारी हो रही है इसी ही वक़्त में, क्योंकि बट आया है मतलब अमूमन नहीं है लेकिन अभी जारी है। तीसरा अगर हम मिसाल ले लें कि मर्दान में बारिश ज़्यादा होती है या नहीं, तो हमने कहा कि नहीं ज़्यादा नहीं होती है बट लेकिन अभी बारिश बरस रही है। अमूमन ज़्यादा नहीं, बट के ज़रिए से हम मुखालिफ जुमले मिलाएंगे। तो क्वेश्चन कैसे करेंगे? डज़ इट रेन अ लॉट इन मर्दान, डज़ इट रेन अ लॉट इन मर्दान, जवाब कैसा होगा? नो इट डजंट बट इट्स रेनिंग देयर नाउ। देयर मीन मर्दान में अभी बारिश बरस रही है। या फोर्थ नंबर स्नो के बारे में है कि चतराल में बर्फ़बारी ज़्यादा होती है या नहीं, तो जवाब है कि नहीं ज़्यादा तो नहीं लेकिन अभी बर्फ़बारी हो रही है। तो क्वेश्चन कैसे करेंगे? डज इट स्नो अ लॉट इन चतराल या डज इट स्नो अ लॉट इन चतराल, तो जवाब कैसा होगा? नो इट डजंट बट इट्स स्नोइंग देयर नाउ। नो इट डजंट नहीं, अमूमन तो ज़्यादा बर्फ़बारी नहीं होती है बट इट्स स्नोइंग देयर नाउ, लेकिन अभी बर्फ़बारी जारी है उधर। मीन कंटिन्यूस टेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन रेन के बारे में है कि आसाम में बारिश ज़्यादा होती है या नहीं, तो हाँ ज़्यादा होती है और अभी भी बारिश जारी है। अमूमन भी ज़्यादा होती है और अभी भी जारी है। तो क्वेश्चन कैसे करेंगे? गुड। डज इट रेन अ लॉट इन आसाम, आसाम में क्या बारिश ज़्यादा होती है, तो जवाब येस इट डज एंड इट्स रेनिंग देयर नाउ। हाँ अमूमन भी ज़्यादा बर्फ़बारी होती है, बारिश होती है और अभी भी बारिश जारी है। इसी तरह 6 नंबर क्वेश्चन को आप देख लें। स्नो लाहौर में बर्फ़बारी ज़्यादा होती है या नहीं, तो नहीं अमूमन भी नहीं होती है, एंड है। और एंड का मतलब ये है कि दूसरा भी मनफी जुमला में ऐड कर लो। अभी भी नहीं हो रही है और अमूमन भी लाहौर में बर्फ़बारी नहीं होती है। तो क्वेश्चन हम कैसे करेंगे? गुड। डज इट स्नो अ लॉट इन लाहौर, आंसर God, no it doesn't and it isn't snowing there now and it isn't snowing there now। isn't इसलिए लगाएंगे कि यहाँ पर no है, ये मतलब अमूमन भी नहीं होती है, ये नो है और एंड के ज़रिए तो हम सिमिलर जुमले मिलाते हैं, तो दूसरा भी हमें मनफी जुमला लिखना चाहिए एंड इट isn't snowing there now। या आप मुझसे क्वेश्चन कर लें, मैं आपसे को जवाब दूंगा। द फर्स्ट वन Yeah, yes it does, but it isn't snowing there now. No, it doesn't, but it's snowing there now. No, it doesn't, but it's raining there now. No, it doesn't, but it's snowing there now. Yes, it does, and it's raining there now. Does it snow in Lahore? Yeah, no, it doesn't, and it isn't snowing there now. अभी आप मुझे जवाब दें। Does it rain a lot in Swat? Yes.
but it isn't raining there now. Second, does it snow a lot in Murray? No, it doesn't, but But it's snowing there now. Good. Does it rain a lot in Mardan? no, it doesn't, but it is. Good. But it's raining there now. Does it snow a lot in Chatral? No, it doesn't, but it's. Snowing there now. Good. Does it rain a lot in Assam? Yes, it does. And it's raining there now. Does it snow a lot in Lahore? No, it doesn't. Good. No, it doesn't, and it isn't raining, snowing there now. So, dear viewers and listener, I hope you will have learned the difference between प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस एंड प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस. प्रेजेंट इंडेफिनिट के सवालिया फ़िक्रों में डू या डस फ़िक्रे के शुरू में लगाया जाता है और वर्ब की पहली हालत होती है. और प्रेजेंट कंटिन्यूस में एज आर एम बतौर इमदादी फ़ेल इस्तेमाल होती है. और प्रेजेंट की और वर्ब की प्रेजेंट पार्टिसिपल हालत होती है. वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING इस्तेमाल होती है. प्रेजेंट इंडेफिनिट आदतन कामों के लिए और प्रेजेंट कंटिन्यूस मौजूदा जारी कामों के लिए इस्तेमाल होती है. अगर आपको इसमें फिर कुछ मसले हैं इसके पहचान में तो बेहतर होगा कि टेंसेस को जाकर वहाँ याद कर ले, क्योंकि उन्होंने वहाँ हमने इन टेंसों पर 15-20 मिनट डिस्कशन की है तफसील से. तो आई होप यू विल हैव लर्नड द डिटेल ओवर देयर. थैंक यू so much for watching the video. Try to share the videos with your near and dear one. Thank you so much. Khuda Hafiz.